कि लास्ट में वार्निंग आती है। ओरी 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 वो जा रही। जंगल में आप बोलते हो ना कि फटती नहीं है, अब देखो हम क्या क्या करें। देखो अब फिर आप बोलते हो कि चैलेंज ले रहे हो, क्या नहीं होता है, और ये हमारे ऊपर अटैक कर दिया ना तो अपन गए। अब देखो ये आप बोलते हो हॉन्टेड, क्या होता है क्या होता है। देखो लाइव एक तो अब निकल गया पीछे, नहीं एक गया अभी और दिख गया। पैंतर है, कितना पास में बैठा पता है आपको। खड़ा हो तो देखना, बोलना मत बोलना मत बोलना मत, चुप रहो। हाँ पर है, भागा है, दूर के आया कहीं से। सब तरफ नजर है इसकी। वाह नाइस। दोस्तों राम राम, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने चैनल अब क्या होगा ऑफिशियल में। जैसे कि दोस्तों आज एक लोकेशन पे आया हूं। इस लोकेशन की स्टोरी ये है कि यहाँ पे जो है एक बच्ची की मौत हुई है। पीछे की तरफ है कुआं, इस कुएं में किसी बच्ची को मार के फेंक दिया गया था। अब यहाँ की स्टोरी ये है कि गाँव वालों ने जैसे बताया है उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे कुछ समय पहले गाँव में एक बंदा रहता था, उसकी एक छोटी बच्ची थी, दुश्मनी थी आपस में। तो आगे सामने वाले ने क्या किया, स्कूल से बच्ची आ रही थी, उसने क्या किया, बच्ची को उठाया और सीधा यहाँ पे ले आया, इस जंगल में ले आया। अब वहाँ पे फोन करता है उसके पिताजी को कि भाई अगर तेरी बच्ची प्यारी है तो तू 5 लाख रुपए मेरे को दे दे। बाप ने बोला कि इतना पैसा तो मेरे पास नहीं है। बाप जो है मजदूरी करता था, अब बाप के पास इतना पैसा तो था नहीं कि वो 5 लाख कहाँ से लेके आए, या कोई 5 रुपये या 5,000 नहीं थे, 5 लाख थे। तो बाप पॉसिबल ही नहीं था। उसने कोशिश करी 5-7 घंटे 10 घंटे तक, मतलब उसने कोशिश करी, इधर मांगा उधर मांगा, बुला तो सब कुछ किया। अब क्या होता है कि अगर तूने 1 घंटे के अंदर पेमेंट नहीं दिया तो तेरी बच्ची को हम मार देंगे। कि अगर तूने 1 घंटे के अंदर पेमेंट नहीं दिया तो तेरी बच्ची को हम मार देंगे। ठीक है, अब सोच लो, कोई भी बेटी हो गई, जैसे आपकी हो गई, किसी की भी XYZ किसी के बच्चे हो गए यार, अगर एकदम से किडनैप हो जाएगा तो भाई कहीं ना कहीं मस्तिष्क काम नहीं करेगा, पैसा भी नहीं आएगा, आदमी कुछ भी करना है, मतलब मर्डर भी कर देगा, ऐसा सीन हो जाएगा। तो उस बाप के ऊपर क्या बीतती होगी उस समय, वो दिन कितना खतरनाक रहा होगा। होता क्या है, शाम हो जाती है, अंधेरा होने लगता है, और वहाँ पे क्या होता है कि उस लड़की को लास्ट वो बोलता है 1 घंटे का समय देता है, 1 घंटे में पैसा नहीं कर पाता है। उस बच्ची को जो है पीछे की तरफ जो है दोस्तों यहाँ पे कुआं है, उस कुएं में बोला गया है कि उस कुएं में पत्थर बांध के, ऐसे तो बच्ची ऊपर आती, पत्थर बांध के उस बच्ची को उस कुएं के अंदर फेंक दिया गया, बच्ची को फेंक दिया गया। ठीक है, मतलब ऊपर भी नहीं आ पाए, ऐसा बेरहमी से उसको मारा कि उसके बाप को भी लाश नहीं मिला कि हमने कहाँ मारा उसको। अब यहाँ पे उस बच्ची को फेंकने के बाद उनको रहम भी नहीं आई और वो यहाँ से चले जाते हैं और जो सिम विम है सब तोड़ देते हैं। ठीक है, अब बाप गांव में दौड़ता है, घूमता है, इधर उधर घूमता है। ठीक है, तो पता चलता है कि इस नाम से गाड़ी जो है इस साइड आई थी। तो कैमरे पता करता है, कैमरे में देखता है, इधर उधर दिखवा के गाँव वालों से पूछते इस लोकेशन पहुँचते हैं। यहाँ पे चारों तरफ ढूंढते हैं। ठीक है, ढूंढने के बाद हट जाने के बाद जो है पूरा लास्ट में एक बच्ची का जो जूता होता है स्कूल का, वो और बैग दिख जाता है यहाँ पे कुएं के पास में। और वहाँ पे जो है उस बच्ची के बैग या कुछ ऊपर कुछ किताबें तैर रही थी ऊपर पानी के ऊपर। समझ जाते हैं गांव वाले कि भाई बच्ची को पानी में फेंका गया है, और उसके बाद उसको अंदर गोताखोर अंदर घुस के निकालते, देखते तो उसकी लाश निकलती है पत्थर के साथ। उसके बाद बोला जाता है यहाँ पे उसकी आत्मा घूमती है। ठीक है, तो अभी मैं दिखा देता हूँ आपको एक बार एरिया पूरा। ये पूरा एरिया है दोस्तों, मैं आपको कुआं दिखाता हूँ। ये देखो, ये है कुआं। मैं ज़्यादा पास में नहीं जाऊँगा, ये देखो कुआं दिखाता हूँ मैं आपको। ये कुआं है, देखो अंदर की साइड कुआं है। ठीक है,
पानी है या नहीं है, मैं आपको उधर लेके चलता हूँ। ये नीम का पेड़ है, ये कुआं है, मच्छर आ रहे बहुत ज़्यादा। ये देखो कुआं है ये वाला, इस कुएं के अंदर उस बच्ची को फेंक दिया गया। और आप लोकेशन देखोगे तो पूरी खतरनाक लोकेशन है, और चारों तरफ जो है ये कुआं है वो अंदर वाला, ठीक है। जानवर परेशान करते हैं। अच्छा ये पूरा जंगल है दोस्तों, और स्टोरी जो है सारी इस कुएं की है। तो मैं इस कुएं के थोड़ा सा ही पास गया ना तो स्लिप खा के मैं खुद अंदर गिर जाऊंगा, तो मेरे को बचाने वाला कोई भी नहीं होगा। देखो चप्पल पड़ा है यहाँ पे, ये क्या चीज़ है भाई? ये पता नहीं, कुछ पाइप लगा हुआ है क्या, तो कुएं के अंदर जाता हो क्या? यहाँ पे क्या यहाँ पे मेरे अलावा कोई है क्या? इस कुएं के अंदर वो बच्ची है जिसने उन दरिंदों ने जिसको मारा था, या आपके साथ गलत किया? यार ये देखो, एक तो ये अलग ही लग रहा कपड़ा टाइप। दोस्तों कोई भी नहीं है अभी, कोई आवाज नहीं है दोस्तों। क्या यहाँ पे वो बच्ची जो छोटी सी बच्ची थी जो शांत हो गई है, जिसकी डेथ हो गई है, उन दरिंदों ने उसको मार डाला, क्या आप यहाँ पे मौजूद हो? क्या आप यहाँ पे मौजूद हो? ये क्या? ओरी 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 ओरी, देखो दोस्तों, बच्ची जा रही कार के पीछे, कार के पीछे बेटा, कार के पीछे कौन है? कार के पीछे दोस्तों, मैंने कार के पीछे जाते हुए देखा किसी को। बच्ची देखी मैंने। कौन है कार के पीछे? यार इधर तो कोई भी नहीं है दोस्तों, 100% कह रहा हूँ, मैंने कार के पीछे किसी बच्ची को जाते हुए देखा है यार। 100% कह रहा हूँ दोस्तों, कार के पीछे मैंने किसी बच्ची को। देखो यहाँ पे भी कोई नहीं है, इधर पेड़ के पीछे, इधर भी कोई नहीं दोस्तों। दोस्तों 100% यार, मैंने यहाँ पे, आपने भी देखा है, मैंने आपको रिकॉर्ड करवाया है। यहाँ पे कोई बच्ची थी, यहाँ से चलती हुई और इस साइड गई है भागते हुए, उस साइड कार के पीछे, तो अचानक गायब कहाँ हो गई। मैंने पुकारा है, वो आई। बेटा मैं आपकी मदद करने के लिए आया हूँ, क्या आप अभी सामने एक बार आ सकते हो? क्या आप सामने आ सकते हो?